हाय दोस्तों, आज हमारे पास आई है डिस्कवर की ये 125 की गाड़ी है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम होता है कि जब हम सेल लगाते हैं या बंद करते हैं गाड़ी को, तो ये बहुत बुरा आवाज़ करती है। और इसका पिस्टन में भी आवाज़ है दोस्तों, लेकिन ये दूसरा आवाज़ है, मैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो किधर से आवाज़ है, ये पार्टी ने 2-3 जगह और दिखाया था, लेकिन किसी से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तो आज हमारे पास आई है, तो अभी मैं इसको आपको दिखा देता हूँ कि क्या प्रॉब्लम है और कैसा आवाज़ कर रहा है। तो जैसे हम सेल्फ लगाएंगे तो देख सकते हो कि गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हुई और आवाज़ भी कर रही बहुत। तो अभी स्टार्ट हो गई है और बंद होते भी आवाज़ कर रही है। तो इसका क्या प्रॉब्लम है वो हम देखेंगे और इसका सेल्फ भी सर्विस करेंगे और मैग्नेट वन वे भी खोल के देखेंगे कि क्या इसमें भी प्रॉब्लम है या नहीं है। तो अभी हम काम स्टार्ट करते हैं, इसको और इसको निकल कर ले लेते हैं। तो दोस्तों, हमें खोलने के बाद पता चल गया कि आगे काम कैसा किया है। तो आप देख सकते हो कि कितना भी मिट्टी सारा लगा है और इसके मैग्नेट साइड में ऑयल नहीं रहता है दोस्तों। इसके कारण ये क्या है कि कभी खोला नहीं, साफ़ नहीं हुआ है, तो ये बहुत जंग भी लग चुका है और इधर भी सारा कचरा पड़ा है नीचे में। तो हम इसको खोल लेते हैं। ये 14 नंबर का गोटी लगेगा इधर, और इधर हम होल्ड करने के लिए पुल रहता है, वो भी यूज कर सकते हो, या तो आप चेन वाला भी यूज कर सकते हो। तो मैं इसको खोल कर ले लेता हूँ। तो दोस्तों, हमने सारा चीज़ इसका खोल दिया है और इधर भी बहुत सारा कचरा था तो उसको भी साफ़ कर दिया है। और ये बुश भी थोड़ा प्ले था, तो हमने इसको, तो कोई कारण नहीं है प्ले होने में, कोई आवाज़ ज़्यादा नहीं करेगा, बहुत कम प्ले है। तो दोस्तों, इसमें ये वन वे किट पूरा नया डाला हुआ है अभी भी। और कस्टमर को पूछा तो उन्हें बताया कि अभी मैं 3 महीनों में 4 बार इसका सर्विस करा चुका हूँ और ये आवाज़ के प्रॉब्लम में ही सारा वो किया है। तो ये पुराना वन वे किट का टूट गया था, तो शायद वो सोच के मैकेनिक ने डाल दिया है, लेकिन इसका आवाज़ कम नहीं हुआ है, उतना का उतना ही है। और दोस्तों, ये सेल है इसका, तो सेल में भी इधर थोड़े खड्डे पड़ गए हैं, इसके कारण भी आवाज़ हो सकती है। और जो इसका बूश है अंदर में, उसके कारण भी आवाज़ कर सकता है। तो हम इसका खोल के बूश नया डालेंगे। अभी हमने चेक किया तो थोड़ा खर खर करके आवाज़ कर रहा है, बहुत कम कर रहा है लेकिन। तो अभी हम इसका बूश डाल के चेक करेंगे, वरना बाद में बोलेगी कि कस्टमर को ये सेल रिप्लेस कराना पड़ेगा। और दोस्तों, इसमें भी प्ले है, देख सकते हो। तो देखेंगे कि ये तो ज़्यादा आवाज़ नहीं करेगा, लेकिन सेल का ही प्रॉब्लम है। तो मैं इसको भी फिट करके ले लेता हूँ और जो इसका बूश है उसको निकाल के दूसरा रिप्लेस कर दूँगा। और ये बूश कैसे निकालते हैं उसके बारे में मैंने आगे वीडियो वो एक बनाया था, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। और दूसरा ये भी वीडियो डाल दूँगा कि इसमें कितने नंबर का टब लगता है, वो भी मैंने डाल के रखा है, तो उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। तो मैं इसको भी सेट करके ले लेता हूँ ये। और वन वे का रोलर भी हम चेंज करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, सारा चीज़ हमने चेक कर लिया और सेल का बुश भी चेंज किया। तो भी दोस्तों, इसमें एक प्रॉब्लम आया है कि जो इसके दांते घिस गए हैं, देख सकते हो आप कि घिस के कितने पतले हो गए। ये इधर लगता नहीं है, वो हिस्सा है ऊपर का, नीचे का, और बीच में जो दिख रहा है तो वो हिस्सा पतला बहुत हो गया है। तो उसके कारण दोस्तों ये आवाज़ कर रहा है, मतलब कि सामने वाला चक्कर को अच्छे से पकड़ नहीं पा रहा है। ये थोड़े चौड़े हो गए दांते, तो उसको सेट नहीं हो रही, तो आवाज़ कर रहा है। तो इसको चेंज करेंगे तो भी ये आवाज़ ख़त्म होगा। और दोस्तों, मैं ग्राहक को पूछ के बता दूंगा कि इसको चेंज करने का है या ऐसे आवाज़ में चलाने का है। तो बोलेंगे तो चेंज करने का, तो हम चेंज कर देंगे। तो अभी के लिए इतना, तो आगे देखते हैं कि क्या इसका होता है।